अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने ईमान में रखे और खैरियत में रखे। आज हम बनाएंगे आटे का हलवा। तो उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, इसको तकरीबन इसमें ऐड करूँगी 1 कप आटा। 1 कप मैंने आटा लिया है, इसको मैं थोड़ा सा भूनूंगी बगैर ऑयल के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख सकते हैं मैंने ऑयल लिया है, इसमें ऐड किया। जब ये थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तो फिर इसमें घी ऐड करेंगे। आप देसी घी भी ले सकते हैं, बटर भी। ये बहुत ही अच्छा हलवा बनता है और मज़े का। आटे का हलवा ताकत वाला होता है। आटे का थोड़ा सा कलर मैंने ब्राउन किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ऐड करते हैं इसमें घी। फ्लेम बिल्कुल स्लो होनी चाहिए सॉरी, क्योंकि अगर आपकी फ्लेम हाई होगी तो ये आटे का हलवा है फौरन जल जाएगा, तो उसका कलर भी चेंज हो जाएगा। आपने इसको ज़्यादा थोड़ा ब्राउन करना है, क्योंकि जब थोड़ा इसको ब्राउन करेंगे तो फिर वो कच्चा कच्चा सा लगेगा। इस तरह हिलाएं ताकि गुठलियां ना बने। तकरीबन 5-6 मिनट के अंदर ये हलवा तैयार हो जाता है। सर्दियों में स्पेशल बंदे को जब दिल करे मीठा खाने का तो ये फौरन बना सकते हैं। माशाल्लाह खुशबू आना शुरू हो गई है। ये हलवा न्यू बॉर्न बेबी की मदर की भी ये खुराक है। अक्सर जिनके यहाँ न्यू बेबी आते हैं तो फिर नर्म ग़िज़ा और अच्छी ताकत वाली दें ये अच्छी होती है। इसमें आप पिस्ते और काजू वगैरह भी इसमें ऐड कर सकते हैं, और स्पेशली फिर उनके लिए देसी घी से बनाएं। आपको मैंने बिल्कुल स्लो कर दिया है। जब थोड़ा सा और ब्राउन हो जाएगा तो फिर मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। 1 कप मैंने आटा लिया है और 1 ही कप मैंने इसमें घी का लिया है। इसको करते हैं ब्राउन। कलर इसका चेंज हो गया है। चम्मच हिलाते जाएं, ये तो ये जल सकता है। आटे का हलवा फौरन जल जाता है नीचे से। हिलाते जाएं। सर्दियों में खास तौर पर ये जो खुश्क खांसी है उसके लिए ये अच्छा होता है।
फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। बिल्कुल ये रेडी है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी पानी। पानी में लूंगी 2 कप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलाते जाएं। एक कप आटा, 1 कप घी और मैंने इसमें 3 कप पानी ऐड किया है। तकरीबन 2 मिनट तक पकाया है मैंने। इस शेप में आ गया है और मैंने प्रॉपर इसको मिक्स किया है, हिलाया ताकि लम्स ना रहे और गुठलियाँ सी ना बने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 कप मैं चीनी ऐड करूँगी। फ्लेम बिल्कुल स्लो होनी चाहिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी किशमिश और मेरे पास है 4 मगज। आप बादाम भी इसमें ऐड कर सकते हैं और काजू वगैरह भी, पिस्ते भी। हिलाते जाएं। देखिए कितना खूबसूरत कलर आया माशाल्लाह। इसे अपनी ज़ुबान में चुवानी भी बोलते हैं। बहुत से मेरे बहन भाई देख रहे होंगे, उन्हें याद आ गई होगी बचपन की यादें। जब भी छोटे थे तो दिल करता था आज चुवानी बना लेते हैं। तकरीबन 4 मिनट तक इसको पकाऊंगी। आप देख सकते हैं ऑयल किनारों पे आ गया है और ये इजीली यूं घूमना शुरू हो गया है। ये देख सकते हैं आप, इसकी यही निशानी है जब ये तैयार हो। ये देखते हैं माशाल्लाह। फ्लेम को थोड़ा सा आहिस्ता कर दें और हिलाते जाएं। देखें कैसे घूम रहा है। कोई इसमें गुठली वगैरह नहीं बनी है, बिल्कुल स्मूथ। बहुत ही हेल्दी होता है। देखिए व्यूअर्स, माशाल्लाह हमारा हलवा रेडी हो रहा है। यकीन माने ये आप बनाएंगे तो आप हमें दुआएं देंगे कि कितना अच्छा और हेल्दी फूड है। माशाल्लाह हलवा है। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके। और अगर आप हमारे वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब भी किया करें, क्योंकि इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, हमें मिलती है। हमें बहुत खुशी होती है आप जब आप कमेंट करते हैं और हमारी वीडियो को वॉच करते हैं। जब हमने चैनल शुरू नहीं किया था तो हम भी ऐसे करते थे, हर कोई वीडियो देख के किसी को लाइक किया या सब्सक्राइब नहीं किया। तो यकीन माने अब फील होता है कि कितना मुश्किल काम है। तो अगर आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब किसी के काम आ सकता है तो ज़रूर करना चाहिए। थैंक यू। देखिए जी माशाल्लाह आटे का हलवा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको डिश आउट करते हैं।
आटे का हलवा बिल्कुल तैयार है। ये परफेक्ट 5 मिनट रेसिपी है, आप बनाएं और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।